हेलो फ्रेंड्स, आज के व्लॉग में आपका स्वागत है। और ये आज तोते आ चुके हैं। ये मुझे दाना डालने के लिए बुला रहे हैं और मैं अब दाना डालने के लिए जा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, और ये देखिए दोस्तों, अब ये आने वाले हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये एक चिड़िया आ गई है और इसके बाद ये सभी लगातार आ रहे हैं। आप देखते रहिए, अंत तक बने रहिए।